डीआरडीओ सेप्टम 10 स्टोर असिस्टेंट। जी हाँ, स्टोर असिस्टेंट की टाइपिंग के लिए क्या करें, कैसे क्या चीज़ें रखें। देखो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि भैया स्टोर असिस्टेंट की जो टाइपिंग है उनमें भी आपको क्या करना है कि 10 वर्ड एक्स्ट्रा आपको लेके चलनी है। बाकी आपको काम करना है मेन अपने मेंटल लेवल पे। क्यों? क्योंकि अगर आप प्रेशर में आ गए तो 10 या 15 भी आप कर लोगे तो भी आप नहीं कर पाओगे। प्रेशर में नहीं आना है, उसको कंट्रोल करना है, किस तरीके से करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पे जरूर कर ले। बाकी अगर हम बात करें टाइपिंग टेस्ट की, देखो जहाँ तक मैंने एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट में भी बताया है और आपको भी मैं बता रहा हूँ कि आपको क्या करना है कि आपको टाइपिंग में डेली आपको कम से कम 45-45 मिनट के 3 सेट लगाने हैं। ठीक है, अगर आपकी टाइपिंग अच्छी है, मतलब 35 वर्ड पर मिनट लिख ले रहे हो तो आपको 2 सेट लगाने हैं। अगर नहीं लिख पा रहे हो, 25 से 30 कर पा रहे हो तो 3 सेट लगाने। 45-45 मिनट के 3 सेट लगाने कैसे? कोई बुक या न्यूज़पेपर आप रख लो, वहाँ से बस ऐसे देख देख